फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने सैमसंग गैलेक्सी F15 एंड्रॉइड मोबाइल फ़ोन में अगर आप अपने मोबाइल फ़ोन से कॉल करते समय अगर आवाज़ नहीं जाती है सामने वाले पर्सन को, तो इस प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फ़ोन से कॉल पे बात करते समय अगर सामने वाले पर्सन को आवाज़ नहीं जाती है, तो इसके सॉल्यूशन के लिए करना ये है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को ना एक बार रीस्टार्ट कर लेना है। अगला काम ये करना है कि आपके फ़ोन का ये जो फाइल का ऐप होता है, इस फाइल के ऐप को ओपन करना है। इसमें आपको नीचे की साइड ऐप्स का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। अगले पेज में सबसे ऊपर सिस्टम ऐप का ये वाला ऑप्शन टैप करना है। इस वाले पेज में आप नीचे आएंगे तो आपको ये ऑप्शन मिलता है एंड्रॉइड सिस्टम, इसे टैप करना है। इसके अंदर आपको नीचे की साइड में स्टोरेज का ये ऑप्शन टैप करना है। अब यहाँ पर आपको अगले पेज में नीचे क्लियर कैच का ये ऑप्शन टैप करना है, तो आपका कैच के सामने डेटा जीरो हो जाता है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि आपके मोबाइल फोन का जो माइक होता है ना, यानी कि माइक्रोफोन होता है छोटा सा, उसे आपको हल्का तो साफ करना है। होता क्या है, माइक्रोफोन में थोड़ी बहुत धूल मट्टी जमा हो जाती है, जिसके कारण आवाज नहीं जाती है। तो ध्यान रखना है, माइक्रोफोन को हल्का तो साफ करना है। ठीक है, ज्यादा ताकत या दबाव नहीं लगानी है। तो अगला काम ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फोन को ना रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे मोबाइल फोन को ना रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते, तब आपको फोन को रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है। फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको सर्च आइकन पे टैप करना है। यहाँ पे सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है, आपको नीचे ये ऑप्शन शो होगा फैक्ट्री डेटा रीसेट, इसे टैप करना है। आपका फोन डायरेक्टली आपको सेटिंग में लाएगा। फैक्ट्री डेटा रीसेट का ये ऑप्शन टैप करेंगे तो अगले पेज में सबसे नीचे रीसेट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो रीसेट हो जाएगा और आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन का जो डेटा है उसका बैकअप ले लीजिए फोन में अपना, ध्यान रखिएगा। और दूसरी बात का कि आपके फोन की जो जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड है उसे आपको पहले से नोट करके रखना है। ठीक है, तो ये दो काम आपको पहले करना है, उसके बाद फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए तरीकों से आपकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती तो आपको करना क्या है, देखिए आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, वहां पर आपको चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी, जिसके कारण आपके मोबाइल फोन से कॉल करते समय आवाज नहीं जा रही है। मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन आपको बताए हैं ना, वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए। ठीक है।